क्या आप जानते हैं कि छींक आना आपके लिए सबसे बेहतरीन चीज है? जब आपकी नाक में कोई चीज दाखिल होती है तो फौरन दिमाग को सिग्नल भेजे जाते हैं कि वो आपके गले और मुंह को तंग कर दे, जिससे वायरस मुंह से बाहर निकल जाते हैं। एक तहकीक के मुताबिक एक छींक से 1 लाख जरासीम आपके जिस्म से खारिज हो सकते हैं। यही वजह है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छींक आने पर अल्लाह का शुक्र अदा करने की तालीम दी है।